सभी भाई बहनों को प्रणाम। आज का हमारा विषय रहेगा सर्दी जुकाम, खांसी और बुखार। सर्दी जुकाम हम कह देते हैं कि मुझे जुकाम हो गया। एक्चुअली ये देखा जाए तो ये जुकाम नहीं है। सर्दी जुकाम बुखार खांसी ये कोई बीमारी नहीं है। आप कहेंगे कैसे? हमारे शरीर में जो विजातीय द्रव्य जो जमा हो जाते हैं, अर्थात नेगेटिव टॉक्सिन्स जो जमा हो जाते हैं, उन विजातीय द्रव्यों को बाहर निकालने के लिए परमपिता परमात्मा की एक प्राकृतिक व्यवस्था है कि शरीर के अंदर जो भी विषैले पदार्थ जो इकट्ठे हो गए, उनको बाहर निकालने की एक शरीर की स्वतः जो प्रक्रिया है। परंतु हम क्या है कि घबरा जाते हैं। हम दवा खाते हैं और दवा खा करके जो टॉक्सिन्स बाहर निकलने थे, उनको हम बाहर नहीं निकलने देते, उनको हम अंदर ही रोक लेते हैं। और परिणाम क्या होता है? परिणाम यह होता है कि वो टॉक्सिन्स जो अंदर जमा पड़े हैं, वो अपना रूप बदल करके और किसी दूसरी व्याधि को जन्म देते हैं। दूसरी व्याधि को जन्म, जैसे आपको सर्दी जुकाम हुआ तो खांसी हुई। खांसी क्यों हुई? खांसी इसलिए हुई कि जो टॉक्सिन्स बाहर निकलने थे, उनको हमने बाहर निकलने नहीं दिया। हमने दवा ली और दवा लेने के कारण से कफ जो है वो फेफड़ों में जमा हो गया। अगर वो बाहर निकल जाता तब तो हम स्वस्थ हो जाते, परंतु हमने उसको बाहर निकलने नहीं दिया। और जब उसको बाहर नहीं निकलने दिया तो कफ बना। अब कफ जो बना है वो भी टॉक्सिन्स को बाहर निकालने के लिए बना है, परंतु हम करते क्या है कि हम उसको भी नहीं निकलने देते हैं। किसी ना किसी दवा का सहारा ले लेते हैं और दवा का सहारा लेकर के उसको भी हम रोक रोक देते हैं। परिणाम क्या होता है? परिणाम यह होता है कि फिर अंदर जो है बुखार की स्थिति पैदा होती है, शरीर में बुखार आता है। वो भी हमारे लिए अच्छा है। सर्दी जुकाम खांसी बुखार ये हमारे मित्र रोग हैं। बुखार जब आता है तो टॉक्सिन्स को बाहर निकालना है, परंतु हम उनको भी बाहर नहीं निकलने देते, रोक लेते हैं अंदर। अरे मत रोको उनको। जो टॉक्सिन्स अंदर जमा है उनको निकलने दे बाहर। ये शरीर की एक प्रकृति है, शरीर की एक ऐसी व्यवस्था है, उसको हम डिस्टर्ब नहीं करें। तो आइए हम सर्दी में जुकाम में खांसी में बुखार में शहद का प्रयोग कैसे करें, इसको हम जानें। जुकाम आपको हो रखा है, एक गिलास गुनगुना पानी लिया,
एक चम्मच उसमें शहद डाल दी और सुबह और शाम दोनों टाइम पी लिया। 2 दिन में आपकी जुकाम ठीक हो। जुकाम इतना ज्यादा लगा हुआ है, नाक बह रहा है, तो उसमें एक नुस्खा दूसरा जो है हम बता रहे हैं, उसका प्रयोग कर ले। 1 गिलास पानी चढ़ाया, उसमें 5 पत्ते तुलसा के डाल दिए और वो 1 गिलास पानी 1 कप में रह जाए, 1 कप जितना रह जाए, तो उसको ठंडा होने दें। वो थोड़ा गर्म रहे, उस वक्त उसमें शहद डाल दें, 1 चम्मच शहद, और उसको मिला दें। उसमें मिला करके और उस शहद को के का जो पानी है, उस पानी को सिप सिप कर कर पी ले। दिन में 3 दफा उस पानी का इस्तेमाल कर ले। आपकी जुकाम जो है, आपको जो सर्दी जो लगी हुई है, आपके आसपास ही नहीं रहे। अब आपको खांसी अगर हो गई, जुकाम का आपने ध्यान नहीं दिया, अब उस स्थिति में खांसी हो गई, तो जब खांसी हो गई तो उसमें हम शहद का प्रयोग कैसे करें? बॉयल किया हुआ पानी 1 कप, आधा नींबू गर्म किया हुआ, और 1 चम्मच शहद, तीनों को मिला दे और मिला करके, और वही पीने का तरीका, सिप सिप करके, यानी घूंट घूंट करके उस पानी को हम पिए। जल्दी नहीं करें, उसमें आराम आराम से पिए, आनंद लेकर के पिए। दिन में 3 दफा पिए। अगर खांसी और भी ज्यादा हो गई, उससे हम निजात कैसे पाए? उसके लिए आधा चम्मच अदरक का रस, आधा नींबू, 1 चम्मच शहद, चुटकी भर काली मिर्च का पाउडर इसमें डाल करके और इसको मिला लें। और गर्म पानी उसमें थोड़ा डाल दिया, यानी 1 कप तैयार कर लिया और उस 1 कप को हम पी लिया। अगर खांसी और भी ज्यादा खांसी हो गई और खांसी के साथ में बुखार भी आ गया, तो उससे निजात कैसे पाए? 5 पीपल, छोटी छोटी पंसारी के यहाँ पीपल आते, उनका पाउडर बना लें। 1 चम्मच शहद,
एक लौंग, उसको भी पीस ले। इन तीनों को मिला करके पीपल हो गया, शहद हो गया, लौंग हो गया, इन तीनों को मिला ले और धीरे धीरे चाट। आपको इमीडिएट फायदा होगा। कब बाहर निकलेगा? थोक के भाव में कब बाहर निकलेगा? घबराए नहीं। सुबह शाम दोनों टाइम ये प्रयोग करवाएं और इसके साथ में गर्म पानी में शहद और बराबर में का नींबू, 1 चम्मच शहद, 1 चम्मच नींबू का रस और 5 पत्ते तुलसी के, उसको भी साथ में पीस लिया। दिन में 3 टाइम वो पानी दें। वैसे तो 2 टाइम ही बहुत है, सुबह शाम ही बहुत है। देखिए, कैसी भी खांसी हो, जुकाम हो, बुखार हो, उससे निजात मिल जाए। परंतु मेरा आपसे आग्रह एक है, पैसा आपके घर का लग रहा है, मेरा नहीं लग रहा है। परेशान आप हो रहे हैं, मैं नहीं हो रहा। परंतु आग्रह मैं आपसे कर रहा हूं, और वो क्यों कर रहा हूं? गुरुवर का एक संदेश है कि हमारा पूरा राष्ट्र ही नहीं, पूरा विश्व जो है उसको आरोग्य मिले। हम प्रकृति के साथ चले, नेचुरल लाइफ जिए, स्वस्थ रहें। हम तरह तरह के मेडिसिन अंदर खाते हैं, उनके साइड इफेक्ट्स होते हैं। या तो लीवर खराब हो गया, या पेनक्रियाज खराब हो गया, या किडनी खराब हो गई, बीपी जो है वो हो गई, हार्ट की स्थिति खराब हो गई। तो हम नेचुरल लाइफ को जिए, ये मेरा आपसे एक आग्रह है, करबद्ध विनती है आप लोगों से कि हम नेचर की तरफ लौटे। इसी के साथ मैं मेरी वाणी को विराम देता हूं। आपसे एक आग्रह करना चाहूंगा कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, ताकि उन लोगों तक पहुंच सके जो सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार से पीड़ित हैं और घर में ऐसी बीमारियां आती रहती हैं, उनसे छुटकारा मिल सके। इसी के साथ पुनः आपसे निवेदन, इसको ज्यादा से ज्यादा लाइक करना, ज्यादा से ज्यादा शेयर करना और सब्सक्राइब करना भी नहीं भूलें। इति और